आज मु एत बड़ भूल करदेवी बोली केबे भी भाभी नथिली। हेलो गाइस, आज सोमवार रे भी मो सांगर इच्छा है चिकेन पकोड़ा खाया तो डेरी नक आम आसीगलु लिंक रोड रवि भाई चिकेन पकोड़ा दुकान को। देखु आज सोमवार दिन भी 40-50 किलो पाखापाखि चिकेन से छाणुंट तो आम डेरी नक आमर पकोड़ा प्लेट मगईदेलु आ राक्षस भली गिड़ी गिड़ी आम 400 टंकार पकोड़ा खाईगलु। बिल्कुल भी अटकिलु नहीं। एतिकिरे भी आम भोक मेंटिला नहीं तो आम चली आसलु कॉलेज छक खाइापी चिकेन शोरमा। तापर आम भाई की ऑर्डर देदेलु गरमा गरम चिकेन शोरमा रोल पे। देखो तुम सांग को केमती लाज कर मुह लुचे हसीदेला पुणी थे। तो भाई ये आमर शोरमा टी लगौं। रही जय जगन्नाथ।